वीडियो देखने से पहले और चैनल पर कमेंट करने से पहले इसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों मैं शाहबाज आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं इलेक्ट्रिक पॉइंट में। और दोस्तों आज मैं आपके लिए पोर्टेबल डीवीडी प्लेयर को रिपेयर करने की वीडियो लेकर आया हूं। तो फ्रेंड, जो अपनी स्क्रीन पर पोर्टेबल डीवीडी प्लेयर देख रहे हैं उसके अंदर दरअसल प्रॉब्लम ये है कि जब हम उसके अंदर कोई डिस्क लगाते हैं और उसको प्ले करते हैं तो वह प्ले बिल्कुल नहीं होती है और स्क्रीन पर केवल नो डिस्क लिखा हुआ आता है। तो आज इस वीडियो में हम इसी के ऊपर चर्चा करेंगे कि अगर आपके पोर्टेबल डीवीडी प्लेयर में भी इसी तरह की दिक्कत आ रही है तो आप उसको बड़ी ही आसानी से किस तरीके से दूर करेंगे। और फ्रेंड, इसको ठीक करने के बाद मैं आपको यह भी बताऊंगा कि इसके और कंपोनेंट्स जो इसके मदरबोर्ड में लगे हुए हैं उन पर कितनी कितनी वोल्टेज आ रही है। और अगर आपके पोर्टेबल डीवीडी प्लेयर में कोई और फॉल्ट है, नो डिस्क के अलावा कोई फॉल्ट है, तो आप वह भी बड़ी आसानी से ठीक कर सकते हैं अगर आप इस वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए फ्रेंड, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए फ्रेंड, सबसे पहले हम इसके मदरबोर्ड को चेक करना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आप अपने मल्टीमीटर को 200 पॉइंटर डीसी वोल्टेज पर सेट कर लीजिए और ब्लैक वाली पिन को इसकी बॉडी से टच कर दीजिए। देखिए जैसे मैंने इसमें टच की है, और लाल वाली पिन से हम वोल्टेज को मेजर करना स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इसके अडेप्टर की 12 वोल्टेज को चेक करेंगे। ये 3 डायोड लगे हुए हैं। जो इधर वाला डायोड है इस पर हम वोल्टेज चेक करेंगे। ये देखिए इस पे 11.8, इसका मतलब 12 वोल्टेज अडेप्टर से हमारी इस डायोड तक आ रही है। उसके बाद यह इंडक्टर लगा हुआ है, ये चार्जिंग वोल्टेज हमारी देगा। ये देखिए 7.5 वोल्ट हमारी चार्जिंग वोल्टेज है जो हमारी बैटरी में जाएगी और उसको चार्ज करेगी। वो यहाँ से होते हुए इस सॉकेट से 7.5 वोल्टेज चली जाएगी। इसका मतलब हमारा इतना सर्किट सही है। उसके बाद ये वोल्टेज यहाँ से होते हुए इसके बराबर में इधर फिल्टर कैपेसिटर के अंदर चली जाएगी और इन कैपेसिटर से होते हुए फाइनली इस आईसी के अंदर चली जाएगी। देखिए रेगुलेटेड आईसी लगी हुई है जो फाइनली 1.7 वोल्टेज आउटपुट करेगी और इस 1.7 डिजिटल आउटपुट से यह माइक्रो प्रोसेसर वर्क करेगा। ये इसके नीचे की ये रैम आईसी लगी हुई है। ये देखिए लंबी लंबी सी रैम आईसी है और इसकी पिन नंबर 1 पर 3.2 वोल्टेज आनी चाहिए। अगर ये 3.2 वोल्टेज इसकी पिन नंबर 1 पर नहीं आएंगी तो आपका डिस्प्ले इसके अंदर शो नहीं होगा और आपका सेट कम्प्लीटली डेड हो जाएगा। इधर में ये ड्राइवर आईसी लगी हुई है। इसकी 8वीं पिन पर 5 वोल्टेज आनी चाहिए। ये देखिए 5 वोल्टेज इसमें आ रही है और अगर ये 5 वोल्टेज नहीं आएगी तो हमारा लेंस सही तरीके से वर्क नहीं करेगा और उसकी दोनों मोटर भी वर्क नहीं करेंगी। तो यह वोल्टेज भी इसकी 8वीं पिन पर आनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए फ्रेंड्स, हमने वोल्टेजेस तो इसके मदरबोर्ड की सभी चेक कर ली हैं लेकिन हमें इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं दिखी। तो चलिए अब हम इसकी लेंस असेंबली को चेक करते हैं और देखते हैं कि क्या उसमें कोई प्रॉब्लम है। देखिए लेंस और मदरबोर्ड को जो बेल्ट कनेक्ट करती है, ये वाली बेल्ट जो कनेक्ट कर रखी है, हो सकता है इसके अंदर कोई प्रॉब्लम हो। तो हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड, ये हमारी बेल्ट है और इसमें सबसे आखिरी वाला जो कनेक्शन है, अगर आप बिल्कुल ध्यान से देखें तो वह हल्का तक कट रहा है, जिसकी वजह से हो सकता है कनेक्शन लॉस्ट हो रहा हो और ये काफ़ी गंदा भी हो रहा है, जर भी आ रहा है इसके ऊपर। तो हो सकता है कि हमारे कनेक्शन में लूजिंग आ रही हो। तो चलिए हम इस बेल्ट को ही चेंज कर देते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल से जुड़ रहना चाहते हैं तो एक कमाल की वीडियो अपने ईमेल पर मैसेज पर रिसीव करना चाहते हैं तो फ्रेंड इस चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। अस्सलाम वालेकुम।